इस वीडियो के माध्यम से आपको फॉल्ट कोड P062713 फ्यूल पंप ए कंट्रोल सर्किट ओपन के बारे में दिखा रहे हैं। इस फॉल्ट कोड के आने पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और क्लस्टर मीटर में इंजन चेक लैंप लगातार जल रहा है। सबसे पहले गाड़ी में डायग्नोस्टिक टूल कनेक्ट करें। CVBU प्लेटफॉर्म में RDE सिलेक्ट करें। व्हीकल प्लेटफॉर्म में SCVRDE सिलेक्ट करें। मार्केट टाइप में डोमेस्टिक सिलेक्ट करें। फ्यूल टाइप में एस गोल्ड 700cc सिलेक्ट करें। VCI टाइप में सैमटिक या वी कनेक्ट, जो भी डायग्नोस्टिक टूल कनेक्ट किया हो। अब नेक्स्ट पर क्लिक करें। अब EMS को सिलेक्ट करें। अब रीड क्लियर फॉल्ट्स में फॉल्ट कोड P026713 है तो फ्यूल टैंक में लगे इलेक्ट्रिकल फ्यूल पंप के वायरिंग हार्नेस कनेक्टर को डिस्कनेक्ट करें और मल्टीमीटर की सहायता से वायरिंग चेक करें। आपकी सुविधा के लिए यहाँ लोकेशन और वायरिंग डायग्राम दिया गया है। इलेक्ट्रिकल फ्यूल पंप में 4 पिन हैं। पिन A, पिन B, पिन C, पिन D। अब मल्टीमीटर को पिन A ग्राउंड में और पिन D बैटरी सप्लाई पर लगाएं। ध्यान रहे गाड़ी में एक बार इग्निशन ऑफ करें, फिर इग्निशन ऑन करें। यहाँ 20 to 25 सेकेंड्स तक ही बैटरी वोल्टेज मिलता है, क्योंकि गाड़ी स्टार्ट नहीं है। यहाँ 0 वोल्टेज मिल रहा है। अब को ड्राइवर सीट के पीछे लगे फ्यूज बॉक्स में इलेक्ट्रिकल फ्यूल पंप 15 एम्परर फ्यूज को चेक करें। फ्यूज में वोल्टेज और कंटिन्यूटी मिल रहा है। अब इलेक्ट्रिकल फ्यूल पंप रिले को डिस्कनेक्ट करें और पिन नंबर 30 पर वोल्टेज चेक करें। यहाँ 12 वोल्टेज आ रहा है। अब पिन नंबर 86 पर वोल्टेज चेक करें। यहाँ 12 वोल्टेज आ रहा है। इसका मतलब है कि वायरिंग ठीक है। अब इलेक्ट्रिकल फ्यूल पंप रिले को चेक करें। अब मल्टीमीटर को रेजिस्टेंस में 200 ohms पर सेट करें। मल्टीमीटर को रिले के पिन नंबर 85 और पिन नंबर 86 में लगाएं। यहाँ 30 ohms आ रहा है। फ्यूल पंप रिले खराब है। नया रिले लगाने से पहले चेक करें। सही रिले का वैल्यू 70 to 110 ohms होता है। रिले लगाने के बाद गाड़ी को स्टार्ट करें और व्हीकल पैरामीटर्स में जाकर इंजन RPM, रेल प्रेशर सेंसर सिलेक्ट, एक्सीलरेटर पेडल पोजीशन सेंसर सिलेक्ट करें। गाड़ी स्टार्ट करें। समस्या फ्यूल पंप रिले में था। धन्यवाद। हेलो गाइस, थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। और इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि जब भी फ्यूल पंप का वायरिंग या कोई भी पार्ट शॉर्ट मतलब ख़राब होता है, मतलब या वायरिंग में फ्यूज़ रिले या वायरिंग में डैमेज हो, तो आपको कैसे रेक्टिफाई करना है, फाइंड आउट करना है प्रॉब्लम को फॉल्ट कोड के अगेंस्ट इस। ठीक है, इस तरीके से मैं और वीडियो फॉल्ट कोड के लाता रहूँगा। इसलिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए। थैंक यू।